टायर चेक कर ला पहले। ऐसे अगर 205 45 ये कौन सा साइज है जो पड़ा है तेरे पास? सतारह टायर 205/40 या 45 हो जावे ना? 195 हो जावे। हाँ वो 17 असल मैं जो ड्रॉप कर रहा ना गड्डी पूरी ते टायर जगह अंदर लग जा हैंडल दे नाल मैं चाहिए लो प्रोफाइल क्या साइज केड़ा 2.40 तारा क्या थोड़ा लगे थोड़ी दिन केड़े साइज है 215 40 215 215 बहुत बड़ा हो जाए। 215 40 तारा मेरी प्रोफाइल यही लगी जी थोड़ी लगी हुई ये जोड़ी बेच रही मुझे समझा ना इसमें कला काम नहीं मेरा मैं थोड़ा पाव क्या की कंपनी का कंपनी बड़ा बस ये साल देख लेना। योको में बन गया साल नहीं रहने जॉन के साल है लो पर फायदा नहीं है साल के अंदर बैठे 2-3 ग्रास 5 मिनट आई हां साल गल राव दूसरा में गाले 2 नहीं ने हां ये 19 रहने ठीक है ना 19 का टायर 19 3 ग्रास तो 5 मिनट ही होगा सी खाली ठप्पा गरम कर झड़प लगसी समझे ना। हाँ तेरे को हर शय ने काम जोड़ी चारों टायरों खाना नहीं लगा ले। वैसे भी अगले 2 टायरों पे वजन पड़ते हैं। ले के आंदर से 4 देखता हूँ समझ में आते हुए मुनासिब रेट समझ में आता हुआ तो ठीक है। हाँ ये भी है। टायर देखो टायर देख लो हमने यहाँ पे टायर देख सारे सेकंड टायर यहाँ पे धो रहे हैं और इसको धो के फिर जो है न्यू लश पश करके ये सारा कंटेनर का माल होता है तो भाई इसमें करके आते हैं। अच्छी कंडीशन में होते हैं नहीं लेने की बजाय अभी तक ले सकते सेकंड हैंड। और निकाल आया करना वो 45 ये केड़ा साइज है? 40 और 45 सेट कितने का देख रहे हैं वो दोनों सारे कैम्बर हुए हैं साइडों से। लो प्रोफाइल का यही तो चक्कर है सारा आगे। हाँ सही है ना। प्रोफाइल 40 45 215 हमें लगा हुआ है। हम कह रहे थे कि छोटा प्रोफाइल है। छोटा नहीं मिलना ने डेट भी राइट ने 2020 डेट ना ने ठीक है तो मैं चाह रहा था कि मैं मैंने ना 205 ना लगदी है ठीक है लेकिन ए जड़ा ना टायर ऐसे तो अंदर है तो फेंडर जल्दी पता कर किसी बता 245 तारा हाँ 40 या 45 का 245 था 245 हो गया ठीक है लेकिन ये रहा है प्रोफाइल नहीं बदल प्रोफाइल नहीं मजेगी ना। प्रोफाइल अच्छी है टायर ठीक है पर रैच करने हो तो फिर ਤੁਹਾਡੇ ਮਰਜ਼ੀ ਬਾ ਟਾਇਰ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਟਾਇਰ ਦੇ ਕਿੱਲ ਨਿਸ਼ਾਨ ਵੀ ਨਹੀਂ 0 ਮੀਟਰ ਟਾਇਰ ਵੀ ਮਾਡਲ चलो वो ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ठीक है मैं नहीं कहता लेकिन आया है ना कि कोई तो वो हो जाएगा ना कहते हैं डाउट हो रहा है क्योंकि हमने जब कैम्बर का गाड़ी डाउन करनी है तो उसके लिए 215 45 17 हाँ गाड़ी रखनी भी नहीं ना ज़्यादा टाइम। टायर छुपना चाहिए ना। ये छुप जाती है ये कहा ये छुपाएगा ये छुपेगा मेरे ख्याल से छुपेगा क्योंकि साइज में काफी फर्क है। चलो फिर डाल के चेक कर लेते हैं पहले तो ये हमारा भी अंदाजा हो जाएगा साइज का कि फिर कौन सा साइज हमने लेना है। फिर ये है कि अगर ये वाला टायर पसंद आ गया ये वाला तो फिर जोड़ी डाल लेंगे। अब वो 2 टायर खोल लेंगे हाँ आने दो जाने दो ऊपर बस एक और आना बस बहुत ध्यान है एक ईंट बड़ी है बहुत ईंट के ऊपर गाड़ी रखना जरूरी है। गाड़ी बिल्कुल डाउन है वो डाउन है गाड़ी को रख देंगे। चलो रहना कॉइल है वो नीचे कर दें पूरा टायर खुल गया।
पे ठीक है थोड़ी ये इसी से मार ले, नहीं और मुड़ेगा ना। जोर लगा, जोर लगा, शाबाश जोर लगा। नहीं घूम रहा सर कोई पेचकस पे है? ले छुटवाऊंगा ना टायर लगती पता आप ही पता चला ऐसे। अबे होंडा देता है यार। हाँ इसी से ले ले, यही ले ले। और ये आगे किनारी नहीं है, वो किनारी चाहिए, किनारी चाहिए ना, वो किनारी नहीं है इसकी। चल अब हो गया इसका। तो भाई ये काम सीखने पड़ते हैं जब आप ऐसी गाड़ी रखो। स्प्रिंग का आता है। चल आ जा चल छोड़ से थोड़ा छोड़, चढ़ गया। बम्पर भी तो किट भी, और किट लगवा ली थी? मैं खुद लगाई है घर में। अच्छा उस्ताद ऐसे लगाई कि पुत्र भी नहीं सकती। माशाल्लाह माशाल्लाह। इतने पक्के ये पेपर पे सप्तान लगाए ना मैंने। साहब की, सप्तान साहब की गलतियां थी ना, उतरते हुए किट उतर गई थी। जैक कहा जैसी बात, साइड में भी टायर जैक से उतरेगी कि गाड़ी इक्वल रोड पे खड़ी होगी तब पता चलेगा। नहीं ऐसा नहीं पता चलेगा। नहीं सवाल ही नहीं पता। चलो फिर दूसरी तरफ भी लगा लो। साहब ये बहुत ज़्यादा हो गया काम, बहुत ज़्यादा हो गया, क्या बहुत ज़्यादा पेमेंट चल गई। ठीक है ना, ये तो चाहता हूँ मैं। अरे बता रिम भी छुप गया। पीछे करेंगे गाड़ी, आगे करूँ पीछे? आगे कर, आगे करो। ध्यान दे जाओ बस। हम चेक करते हैं, हम अपनी फिटमेंट दरमियान से चुकाते हैं ना, दरम्यान लाया था। ऐसा कॉयल अवर थला करना ना। अच्छे रखो तारों के पीछे ज्यादा तो थले नहीं होगी, सीधा टायर। लिखे पे ना जाओ। किधर लिखा डीजल? अच्छा अच्छा अच्छा, डीजल ही डाल दो, डीजल ही डाल दो, कोई टेंशन नहीं है। हाँ जी 3000 रुपये का डीजल पे भी ये गाड़ी चलेगी, टेंशन नहीं। डीजल पे ये भागेगी, बस पूरा डालना, बाकी सब खैर। ये जगह हाँ ये टायर के साथ लगती है हाँ चलाते हुए। तो टूट गया लगवा दो। हाँ इसे फोल्ड कराया जैक फंस गया, पहले भी फंसा है तो हमारा किट फारक टूट गई। फुल नीचे की है तो इतनी फिटमेंट बैठी है। दो तीन चूड़ियाँ और बना चूड़ी बना दे गाड़ी और नीचे आ जाए। फर्क साफ पता चल रहा, लेकिन अभी तो फर्क है ना 2-3 चूड़ियों का। चूड़ियाँ बनी, इसका भी काफला और चाहिए। काबला और चाहिए होगा। हाँ जी राजा जी, क्या फैसला है? आखिरी फैसला बताओ। बता दिए भाई वो आखिरी फैसला। आखिरी फैसला सुना दिए, फिर करो फिर इसको सर। कम से कम दूसरी तीसरी दफ़ा व्हील खोल के दोबारा बार बार कैम्बर की सेटिंग हो रही। वो वाला व्हील, इस वाले व्हील की तो प्रॉपर कैम्बर हो गई, सेटिंग बन गई। ये भी 2 दफ़ा खोल, ये भी दूसरी दफ़ा, तीसरी दफ़ा बल्कि ये खोल दो, इसकी सेटिंग बैठी कैम्बर।
अभी देखें भाई किस तरह फिटमेंट बैठी सेटिंग बैठी है नहीं मेन चीज़ है मेरे हिसाब से सही है चलें हल्की से और बड़े आते हैं